हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू क्रिएटिव गार्डनिंग। और सबसे पहले तो माफ़ी चाहती हूँ, बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ। थोड़ी सी तबीयत मेरी ठीक नहीं थी, और जब तबीयत मेरी ठीक हुई तो मौसम की हालत बिगड़ गई। और अब देखिए, इतनी बारिश हो रही है हमारे यहाँ। बैंगलोर इज़ टोटली ड्रेंच्ड, और ऐसे में गार्डनर्स की हालत तो बहुत ख़राब हो गई है। कोई प्लांट ठीक से चल ही नहीं पा रहा है, कोई विंटर गार्डनिंग हो ही नहीं पा रही है। बस जो कुछ चल रहा है वही आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। देखिए, यहाँ पर मैंने कटिंग लगाई थी। जो छोटे छोटे से कटिंग्स लगाए थे वो कुछ हद तक अच्छे से थ्राइव हो गए। कोलियस तो बहुत बढ़िया चल रहा है, और ये मेरा श्रिम्प प्लांट, ये भी बहुत अच्छे से ब्लूम्स पर आ गया है। शायद ये वो प्लांट्स हैं जिनको ना बारिश काफ़ी पसंद है, क्योंकि यही वो प्लांट्स हैं जो बहुत अच्छे से थ्राइव कर रहे हैं। वरना काफ़ी प्लांट्स की हालत ख़राब हो रही है। ये पर्सलिन एक दो ब्लूम हो रहे हैं क्योंकि इनको इतना बारिश नहीं पसंद है। और ये देखिए, ये ग्रीन वाला ऑक्सिलस जो थोड़ा वाइल्ड कहलाता है, ये तो इतना प्यारा लग रहा है। तो बस जो चल रहा है बस उसी को मैं लगा रही हूँ। और मेरे हाइड्रेंशियास, ये तो इतने अच्छे से ब्लूम हो रहे थे, लेकिन इतनी बारिश कि देखिए, ये गुच्छा जब तक ब्लूम हुआ फिर भी ठीक था, लेकिन ये देखिए, ये अच्छे से नहीं ब्लूम हो पाया, क्योंकि लगातार सुबह शाम हमारे पास दिन रात इतनी बारिश हो रही है कि प्लांट्स की हालत अब ख़राब होना शुरू हो रही है। बस जो अच्छे से ग्रो हो रहे हैं वो ट्रॉपिकल प्लांट्स हैं, जैसे हमारे फर्न्स। ये देखिए, इनकी ग्रोथ कितनी अच्छी, दोबारा कितने अच्छे से ये ग्रो हो रहे हैं। और ये कुछ मैंने सीड्स लगा दिए थे, तो आई एम ग्लैड। ये देखिए, अब सनफ्लावर में जो है कलियाँ बनना शुरू हो गई हैं। और मेरा कलेडियम, इसको भी बारिश का पानी बहुत पसंद है। इसकी हालत देखिए आप, इतना अच्छा हो गया, ये पूरा गमला अभी भर गया है इससे। तो कुछ प्लांट्स हैं जो बहुत अच्छे से थ्राइव कर रहे हैं, लेकिन कुछ की हालत काफ़ी ख़राब हो रही है। जैसे हमारे सक्लेंट्स, फिर भी क्योंकि वेल ड्रेन गमले हैं तो ये काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। नहीं तो अगर गमलों में मिट्टी या पानी रुक जाता है, मिट्टी सौगी होती है, तो फिर तो इनका भी बचना मुश्किल था, जिस तरीके से हमारे यहाँ बारिशें हो रही हैं। शेफलेरा, ये भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रहा है, लेकिन पीछे इनके जो स्पाइडर प्लांट्स हैं, इनकी आप हालत देखिए, ये काफ़ी इनकी हालत ख़राब हो गई है। तो अब जब मौसम थोड़ा सा सही होगा मैं फिर इनको सही कर लूँगी। यहाँ पर भी छोटी छोटी कटिंग्स लगा दी थी कोलियस की, तो वो भी बहुत अच्छे से ग्रो हो रही हैं। और ये कॉर्नर तो इतना कलरफुल लग रहा है। ये सारे प्लांट्स हैं जो काफ़ी हद तक बारिश के पानी को इंजॉय कर रहे हैं, इसलिए इनकी ग्रोथ इतनी अच्छी हो रही है। रोज़ेस में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आ चुकी है। ये देखिए, ये 4 o'clock का प्लांट है, लेकिन ये ऐसा लग रहा है कि इसकी वहीं पर ग्रोथ रुकी हुई है। और हाइड्रेंजिया के मैंने काफ़ी कटिंग्स लगा दिए थे, लेकिन उसमें से एक दो ही बचे हैं, बाकी के सारे जो है ख़राब हो गए। ये भी एक और 4 o'clock का प्लांट है। ये भी कुछ ख़ास अच्छे से तो नहीं ग्रो हो रहा है। आई एम शॉक्ड, मेरे इम्पेशंस अभी भी बहुत अच्छे से जा रहे हैं। इन स्पाइट इतना बारिश का पानी, लगातार इनमें ब्लूम्स हो रहे हैं, और काफ़ी जो है सीड पॉट्स भी तैयार हो रहे हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ कि कुछ हो ना हो, कम से कम जो हम लगा सकते हैं वो लगाने से तो नहीं रुकना चाहिए। तो इनके मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स को तैयार कर रही हूँ। अभी भी देखिए, जब मैं वीडियो बना रही हूँ तभी हल्की हल्की सी अभी भी बारिश हो ही रही है। लैंटानास को भी लगता है बारिश बहुत पसंद है। ये देखिए, कितने अच्छे से इनमें जो है ब्लूम्स आ रहे हैं, और मैंने काफ़ी इनकी कटिंग्स भी तैयार कर ली है, और वो भी अब ब्लूमिंग पर आ रहे हैं। तो आप अगर लगाना चाहो तो इतनी बारिश में भी लैंटाना की कटिंग्स लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लग जाती हैं। ये हमारे गुलदाउदी के अब इनमें बड्स आना शुरू हो चुके हैं, लेकिन लिक्विड फर्टिलाइज़र्स हम नहीं दे पा रहे हैं, बिकॉज़ इतना बारिश है, तो पता नहीं इसमें ब्लूम्स कितने अच्छे होंगे। बारिश रुकेगा तो मैं इनको अच्छे से फर्टिलाइज़ करूँगी, लेकिन बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। देखिए, यहाँ पर ये सारे मैंने जल्दी अर्ली सीज़न में ही मैंने इनके सारे सीड्स तैयार कर लिए थे। तो गेंदे के प्लांट्स बहुत अच्छे से रेडी हो चुके हैं, और लगातार इनमें इतने ज़्यादा फूल खिल रहे हैं। बस बारिश की वजह से काफ़ी हद तक ख़राब हो जाते हैं। ये ब्लीडिंग हार्ट का एक और गुच्छा इतना प्यारा लग रहा है यहाँ पर, ये भी बहुत अच्छे से ब्लूम हो रहे हैं। सिलोसिया या फिर कॉक्सकॉम या फिर गॉम्फ्रेना, इनके भी काफ़ी मैंने सीड्स लगा लिए थे, लेकिन ये प्लांट्स को भी ज़्यादा बारिश का पानी नहीं पसंद है, तो ये मेरे सारे सीडलिंग्स ख़राब हो गए हैं।
थोड़े से सेव करके रख लिए हैं सीड्स को। देखते हैं थोड़ा बारिश रुकेगा तो लगा लूँगी, लेकिन नहीं लग रहा है कि कुछ ऐसा अच्छा होने वाला है, क्योंकि सीड्स लगाने में हम देर करेंगे तो फिर हमारा जो है विंटर गार्डन सही से नहीं तैयार होगा। ये बोगेनविलिया में इतने अच्छे अच्छे बंचेस निकल आए हैं, देखिए इतना प्यारा लग रहा है ये बहुत अच्छे से चल रहा है। तो एक एक है प्लांट जो जिसे देखकर दिल खुश हो रहा है कि चलो इतनी बारिश भी ये झेल रहा है। ये कहा था ना मैंने कटिंग्स लगा दी, तो देखिए सारे कटिंग्स मेरे कितने अच्छे लग रहे हैं। यहाँ पर ये मेरा है ब्लू टेगोर का, इसमें भी बहुत बढ़िया फ्लावरिंग हो रही है, लेकिन वही है जैसे ही फ्लावर्स खिलते हैं थोड़ी देर में बारिश आ जाता है और ये सारे के सारे झड़ जाते हैं, वरना मैं ज़रूर इसका एक छोटा सा वीडियो बनाकर आपको शेयर कर देती। बस इसके फूल लगते बहुत खूबसूरत है। ये मेरा एवोकाडो का जो मैंने आपसे शेयर किया था काफ़ी अच्छे से खिल रहा है। ये देखिए ये सारे मेरे फूल अभी भी इतने सारे गिरे हुए हैं। ये कोलियस के नहीं कॉक्सकॉम के अभी भी सीड्स थोड़े जो डाले थे वो अभी भी लगना शुरू हो चुके हैं। अब देखते हैं बचते हैं या नहीं बचते। ये ओलिएंडर के, और यहाँ पर देखिए मेरे प्लूमेरिया पुडिका के ये रोज़ाना ब्लूम हो रहे हैं, और रोज़ जो है बारिश शुरू होते ही कि सारे के सारे फूल जो है बिखर कर गिर जाते हैं। जो बहुत बढ़िया चल रहा है वो हमारा टर्टल वाइन है। जो गमले खाली दिख रहे हैं ना, मैं उसमें इनको बस भरती जा रही हूँ, और ये इतने अच्छे से बिल्कुल घास की तरह ना ज़मीन तक पहुँच गए हैं। तो सारा कुछ हटाना भी पड़ रहा है क्योंकि बारिश में जो है पानी रुकने का बहुत ख़तरा रहता है। तो इस चीज़ का भी हम जैसों को जो टेरेस पर या खुले बालकनीज़ में गार्डनिंग करते हैं ध्यान रखना पड़ता है। और यहाँ पर भी देखिए धूप भी इतनी कभी कभी तेज़ हो रही है कि लिटरली देखिए यहाँ पर पत्तियां बर्न भी हो रही हैं, या फिर इतनी बारिश होती है कि सारा वक्त सब कुछ गीला गीला रहता है। तो इतना मुश्किल हो गया है इस मौसम में प्लांट्स को बचाना। लग नहीं रहा है कि अच्छे से हमारी विंटर गार्डनिंग होगी, क्योंकि ऑलरेडी हम लोग अक्टूबर मिड में हो गए हैं और यहाँ पर कुछ भी सही से नहीं ग्रो हो रहा है। सीड्स लगाना तो अब नेक्स्ट इम्पॉसिबल है। अब अगर बारिश रुकेगा तो शायद सीडलिंग्स लेने पड़ेंगे। ये देखिए ये पोल्का डॉट, जैसे मैंने कहा सिर्फ ट्रॉपिकल प्लांट्स जिनको बारिश का पानी और इस तरह का मॉइस्चर बहुत पसंद है ना, वो प्लांट्स बहुत अच्छे से थ्राइव हो रहे हैं। जैसे पोल्का डॉट हो गया, चाइनीज़ मनी प्लांट, या फिर ये पीस लिली भी काफ़ी अच्छे से ग्रो हो रहा है। ये देखिए कितना अच्छे से इसमें नए नए प्लांट्स निकल आए हैं। डेफनबेकिया ये काफ़ी कटिंग्स से मैंने लगा दिया था तो वो भी बहुत अच्छे से अब लग गई हैं। इस कॉर्नर में मैंने इन सारे छोटे छोटे अपने प्लांटर्स को रख दिया है। यहाँ पर थोड़ा बारिश का पानी कम आता है तो यहाँ पर मैंने इन सारों को इस तरह से रख दिया है। कुछ ख़ास नया है नहीं गार्डन में, बस बहुत दिन हो गए थे आपसे मैंने अपना गार्डन नहीं शेयर किया था। एक मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और फिर दूसरा अब मौसम की तबीयत ख़राब हो चुकी है। बस इंतज़ार कर रही हूँ कि कब मौसम सही होगा और कब हम अच्छे से जो है कुछ तो कम से कम विंटर के फ्लावर्स लाएँ, विंटर गार्डनिंग थोड़ी बहुत तो कुछ करें। तो जस्ट कीपिंग माई फिंगर्स क्रॉस्ड के मौसम सही हो जाए और हम भी थोड़ा सा विंटर गार्डनिंग का लुत्फ़ उठा सके। बस आज के लिए इतना ही था। पसंद आया लाइक ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब टू माई चैनल। मिलते हैं किसी और वीडियो में। टिल देन टेक ग्रेट केयर ऑफ़ योर सेल्फ एंड गो क्रिएटिव इन योर गार्डन्स। बाय बाय।